लेट्स टॉक अबाउट टीथ ग्राइंडिंग। टीथ ग्राइंडिंग मतलब आप अपने डेंटिस्ट के पास जाते हैं, वो आपके दांत घिसता है, उसे टीथ ग्राइंडिंग कहते हैं? नो, टीथ ग्राइंडिंग इज अ काइंड ऑफ अ डिजीज in which case आप अपने दांतों को घिसते हैं। इन मेडिकल टर्मिनोलॉजी इसे ब्रक्सिज्म कहते हैं। यूजुअली पीपल डू इट एट नाइट। नाउ द क्वेश्चन इज, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको टीथ ग्राइंडिंग है या नहीं? सो द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, अगर आप सो के उठते हैं और आपको सर दर्द रहता है तो इससे ये साइन है कि आप रात को दांतों को अपना घिसते हैं, या फिर आपके जॉज में पेन है, या आपको कभी कभी मिडल ऑफ नाइट में लॉक जॉ एक्सपीरियंस होता है। दैट मीन्स यू हैव टीथ ग्राइंडिंग। लेट मी गिव यू द टिप्स टू कोप अप विद ब्रक्सिज्म। आप इससे कैसे बच सकते हैं? सबसे पहले आप ध्यान रखिए, आप कोई भी हार्ड नट्स, हार्ड फूड या च्यूई फूड जैसे कि कैंडीज होती हैं या जैगरी वाला फूड होता है जो बहुत स्टिकी एंड च्यूई होता है, उसे आप अवॉइड करिए। सेकेंड, आप अपनी स्लीपिंग पोजीशन को एडजस्ट करिए। अगर आपका स्लीपिंग पैटर्न कंफर्टेबल नहीं है, सो यू विल लैंड अप इनटू स्ट्रेस एंड हेंस यू विल स्टार्ट ग्राइंडिंग योर टीथ। थर्ड, यू हैव टू यूज हॉट कंप्रेस। हॉट कंप्रेस का मतलब आप अपने जॉज को जहां ओवर एक्सर्ट हो जाते हैं तो बाहर से आप गर्म पानी का सेक कर सकते हैं। देन एज अ डेंटिस्ट आई विल रेकमेंड यू टू स्टार्ट यूजिंग नाइट गार्ड्स। नाइट गार्ड्स आप अपने डेंटिस्ट से बनवा सकते हैं। वो आपके दांतों को प्रोटेक्ट करता है और प्रिवेंट करता है फ्रॉम ग्राइंडिंग और पुटिंग दैट फोर्स ऑन योर टीथ। एंड स्टार्ट काउंसलिंग।